हेलो एवरीवन, गुड मॉर्निंग। दिस इज़ महेश शाह फ्रॉम सूरत। वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। दिस वीडियो इज़ फॉर स्टैंडर्ड 7 सेमिस्टर 2 चैप्टर 6 मुगल एम्पायर गोल्डन एज एंड डाउनफॉल पार्ट 1 फॉर GSEB स्टूडेंट। सो इन लास्ट वीडियो वी टॉक अबाउट एग्रीकल्चर इंडस्ट्रीज एंड ट्रांसपोर्टेशन ऑफ आवर कंट्री। नाउ इन दिस चैप्टर वी आर गोइंग टू टॉक अबाउट वंस अगेन अबाउट मुगल एम्पायर। So if you remember that in chapter 4 video, we discuss about the beginning of the Mughal rule. At that time we talk about Babur, Humayun, Sher Shah Suri and Akbar. Now the remaining rulers of the Mughal Empire, and how did this Mughal Empire decline in our country, that is mentioned in this video. So in this video we are going to talk about, we start with the introduction, then after we talk about Jahangir, Shahjahan, Aurangzeb, social life of this duration, economic condition, development of art and literature, then after we talk about the Veer Durgadas and the great Chhatrapati Shivaji, and the last topic is end of the Mughal rule, and finally there is an exercise given. So this is one of the interesting chapter of the history, because British rule started Mughal rule started around beginning of the 13th century when Slav dynasty was started by Qutbuddin Aibak. Then after Mughal conquered, Babur came to India. He defeated Ibrahim Lodi in the Battle of Panipat at 1526. And the Mughal era was started in our country. So many changes were found during this period. Many architecture development was there, literacy development, art, music, painting, these all are art, florized, and this was the amalgamation of two different kind of culture. And the evidence is still in present are there in our nation, like Taj Mahal, Qutub Minar, Moti Masjid, these all are the example of this Mughal and the Sultanate era. So in that, first we start with the introduction. So this is the small detail about the Mughal rulers, that also you studied in chapter 4's video, that 1526 to 1530 there was a Babur. Then after his death, 1530 to 1556, Humayun rule. In between, Sher Shah Suri was ruled between 1540 to 1545. Then after Akbar, 1556 to 1605. Then after 1605 to 1627, Jahangir ruled. Then after 1628 to 1658, Shahjahan ruled. Taj Mahal was built during this period. Then after 1659 to 1707, Aurangzeb ruled. And that was the downfall of the Mughal Empire, and the last Mughal ruler was 1837 to 1857, Bahadur Shah Zafar. So Jahangir, after Akbar, Jahangir was that ruler who had that kind of power to control this kind of big empire. This is the picture of that time, that how did Mughal rule, sit in a court. This also a painting shows the time period of Mughal era. So Jalu family went on a tour to Delhi. Palak gave the album of snaps taken during the tour of her class teacher. He showed it to the students. One question was written under each picture. Look at one of the pictures. Students asked the teacher a question, why is this lady in the picture pulling the chain of the belt? तो ये picture जो आप देख रहे हो, तो ये time पे जहांगीर के time पे इस तरह से अगर किसी को justice चाहिए तो जहांगीर अपने balcony में ऐसे bell लगाते थे, जिसको justice चाहिए वो bell को बजाना है, फिर जहांगीर जो थे वो उनको सुनते थे। इस तरह से इमरजेंसी में अगर किसी को जस्टिस चाहिए तो ये फॉर्मूला वो टाइम पे यूज़ होते थे। द टीचर आंसर्ड दैट दिस पिक्चर गिव्स अ ग्लिम्स ऑफ द सिस्टम ऑफ जस्टिस ड्यूरिंग जहांगीर पीरियड। तो जब ब्रिटिशर्स इंडिया में आए तब जहांगीर का रूल था। वी विल गेट इन्फॉर्मेशन अबाउट डिफरेंट मुगल रूलर्स टूडे। आफ्टर द डेथ ऑफ अकबर द मोस्ट पावरफुल एंड इंटरनेशनल रूलर्स ऑफ द मुगल डायनेस्टी जहांगीर एसेंडेड द थ्रोन ऑफ दिल्ली।
द अकबर के बाद जहांगीर सबसे पावरफुल था. द मुगल किंगडम वॉज एक्सटेंडेड फार एंड वाइड ड्यूरिंग हिज पीरियड. जहांगीर का मीनिंग ही ऐसा है, कॉन्कर यानी विजेता. देर वॉज अ पीस इन द स्टेट आफ्टर हिम ड्यूरिंग शाहजहाज रेन. मैनी मोनूमेंट्स वेर बिल्ट. मैनी ऑफ दिस वर वर्ल्ड फेमस मोनूमेंट्स ऑफ अनपैरेलल मैग्निफिकेंस. ड्यूरिंग हिज रेन द मुगल डायनेस्टी वॉज स्टेबलाइज. लेटर ऑन ड्यूरिंग अकबर औरंगजेब्स रूल द एम्पायर एक्सटेंडेड बट इट लीड टू द फॉल ऑफ द एम्पायर टू. तो ये जो पीरियड है उसमें शाहजहाँ का पीरियड जो है दैट वॉज नॉन एज द गोल्डन ईरा ऑफ द मुगल पीरियड, मुगल रूल. तो सबसे पहले हम जहांगीर के बारे में पढ़ते हैं. सो दिस इज जहांगीर. तो पहले अर्ली मुगल हिस्ट्री को एक बार हम देख लेते हैं तो हमारा रिवाइज हो जाएगा. एस्टैब्लिश अराउंड 1504 बाय तिमरुद्दीन प्रिंस बाबर डिसेंडेंट ऑफ चंगेज खान एंड ग्रेट ग्रैंडसन ऑफ तिमूर और तैमरलिन. इन 1526 बाबर डिफीटेड लास्ट ऑफ द दिल्ली सुल्तान टू सिक्योर हिज न्यू किंगडम यूजिंग आर्टिलरी एंड हॉर्स माउंटेड आर्चर्स. बाबर्स डिसेंडेंट्स विल गो ऑन टू रूल द सब कॉन्टिनेंट फॉर नेक्स्ट सेवरल हंड्रेड ईयर्स. तो अप्रोक्सीमेटली 200 एंड मोर ईयर दिस मुगल रूल वॉज रेन इन अवर कंट्री. आफ्टर द डिमाइज ऑफ अकबर हिज सन सलीम एज्यूम्ड द नेम ऑफ जहांगीर. तो सलीम और अनारकली की आपने बहुत सारी स्टोरीज सुनी है. कॉन्कर ऑफ द वर्ल्ड, कॉन्करर ऑफ द वर्ल्ड, जहांगीर का जो मीनिंग होता है यानी दुनिया का विजेता. एंड एसेंडेड द थ्रोन इन 1605 में अकबर के बाद जहांगीर मुगल सुल्तान बना. प्रिंस खुसरू, तो मैं प्रिंस खुसरू का आपको फोटो दिखा देता हूँ. वॉज द विथ अबुल हसन एज द चीफ पेट्रियटिस्ट जहांगीर. ये जहांगीर का फोटो है. नहीं, दिस इज द प्रिंस खुसरू फोटो. और भी यहाँ पे एक फोटो है, ये वाला देखिए. हिज ब्रदर. तो जहांगीर ने क्या किया, प्रिंस खुसरू रिवोल्टेड अगेंस्ट हिम एंड सो जहांगीर इम्प्रिज़न्ड हिम. उसको जेल में बंद कर दिया. जहांगीर एक्यूज सिख गुरु अर्जन सिंह. तो ये सिख गुरु है अर्जन सिंह, उनका फोटो. फिफ्थ सिख गुरु राजकुमार शर्मा ने ये बनाया है. ये पिक्चर सिख गुरु अर्जन देव साहेब जी की है. ठीक है, तो जहांगीर ने उनको भी रास्ते से हटा दिया. जहांगीर एक्यूज सिख गुरु अगेंस्ट अर्जन सिंह ऑफ हेल्पिंग खुसरू एंड सो सेंटेंस हिम टू डेथ. ड्यूरिंग जहांगीर रीन हॉकिंग एंड थॉमस रॉय विजिटेड इंडिया एंड रिप्रेजेंटेटिव्स ऑफ द किंग ऑफ इंग्लैंड एंड सॉट परमिशन टू ट्रेड इन इंडिया. तो जहांगीर के टाइम पे ये हेनरी सर जॉन हॉकिंस है वो, और हॉकिंग थॉमस रॉय. तो ये वो पिक्चर है जब वो ब्रिटेन से यहाँ इंडिया में आए और जहांगीर के पास उन्होंने ट्रेड करने की परमिशन मांगी थी. ये है थॉमस रॉय. जहांगीर वाइफ नूर जहाँ वॉज वेरी ब्यूटिफुल एंड एम्बिशियस. मोस्ट ऑफ द एडमिनिस्ट्रेटिव वर्क ऑफ द एम्पायर वॉज हैंडल बाई हर. तो मुगल ईरा में फीमेलों को भी उतना ही राइज था जितना मेल रूलर को था. डायरेक्टली तो नहीं करते थे, जैसे हमने स्लेव डायनेस्टी के टाइम पे रजिया सुल्तान के बारे में पढ़ा था, वैसे ही जहांगीर के टाइम पे उनकी वाइफ ये है नूर जहाँ, वो भी काफ़ी एक्टिव लेडी थी. तो जहांगीर के टाइम पे मेनली ब्रिटिशर्स 1608 में इंडिया में आए थे और उन्होंने इनके पास परमिशन मांगी थी इंडिया में ट्रेड करने की. उसके बाद है शाहजहाँ. तो शाहजहाँ के टाइम पे बहुत सारा आर्किटेक्चर वर्क हुआ, बहुत सारे मॉन्यूमेंट्स बने. उसमें से वर्ल्ड फेमस सेवन वंडर ऑफ द वर्ल्ड ताजमहल, वो भी शाहजहाँ के टाइम पे बना था 1627 टू 1658. शाहजहाँ बिलीव्ड दैट एग्रीकल्चर इज़ फंडामेंटल टू द प्रॉस्पेरिटी ऑफ अ नेशन. तो एग्रीकल्चर को प्रायोरिटी देना दैट वॉज अवर एंशियंट
strategy for the prosperity. That same followed by the Shahjah also. So he gave primary importance to agriculture and continued with Akbar's land revenue system. He appointed honest and hardworking officer. Shahjah established a new city near Delhi and named it Shahjahabad. जो आज का न्यू दिल्ली आप देखते हो यही था शाहजहाबाद, ये देखिए. और ये पहले के ज़माने में हमारा हुआ करता था इंद्रप्रस्थ, और ये पुराना दिल्ली आज के डेट में भी ऐसा है पूरा, मतलब मैं उसके सब तरफ पे वॉल है. ये जो पोर्शन है वो रेड फोर्ट है, आज का रेड फोर्ट, सॉरी ये है रेड फोर्ट वाला एरिया देखिए, जहाँ पे 26 जनवरी और 15 अगस्त को फ्लैग अनफ्लर होता है. ये देखिए कुतुब मीनार, वो टाइम पे बन गया था. तो ये सब प्लेसेस दिल्ली के आजू बाजू थी. अब तो ये पूरा आज मॉडर्न टाइम में तो ये पूरा का पूरा मतलब मैं न्यू दिल्ली के नाम से जाना जाता है. ये यहाँ पे देखिए ये डिटेल भी है, इंद्रप्रस्थ दिल्ली, शाहजहाबाद, न्यू दिल्ली, ये सब उसके नाम बने. जैसे जैसे डायनेस्टीज चेंज होती गई, तो लास्ट टाइम भी हमने पढ़ा था कि दिल्ली थ्रोन ऑफ दिल्ली वॉज स्टेन विद ब्लड, यानी दिल्ली में बहुत सारी बैटलें हुई है. ही कंस्ट्रक्टेड मैनी ग्रैंड बिल्डिंग्स. तो शाहजहाँ ने कौन सी बिल्डिंग बनाई है, तो देखिए आगरा का फोर्ट, पर्ल फोर्ट, शालीमार गार्डन, लाहौर फोर्ट, ताजमहल, जामा मस्जिद, रेड फोर्ट, ये सब शाहजहाँ के टाइम पे बना था. ही कंस्ट्रक्टेड मैनी ग्रैंड बिल्डिंग्स देन. In comparison to other, the Mughal Empire's income and revenue was more during Shahjahan's reign. तो शाहजहाँ के टाइम पे टैक्स की इनकम थी वो बहुत ज़्यादा थी, और उसकी वजह से ये जो भी वर्क हुआ वो पॉसिबल हुआ. शाहजहाँ कंस्ट्रक्टेड वर्ल्ड फेमस मोनूमेंट लाइक ताजमहल. तो ये ताजमहल है, दिस वन. उसके बाद है दीवाने आम. तो रेड फोर्ट के अंदर जाओगे तो ये आपको देखने को मिलेगा, ये है दीवाने आम जहाँ पे पब्लिक गैदरिंग होता था. फिर था दीवाने खास, तो ये है दीवाने खास देखिए ये वाला. आज के डेट में भी ये सब मॉन्यूमेंट्स दिल्ली में है. फिर उसके बाद है रेड फोर्ट, तो ये रेड फोर्ट आपने देखा. रंग महल करके एक प्लेस है जो पूरा ग्लास से बना हुआ है. देन आफ्टर मोटी मस्जिद, तो ये है पिक्चर मोटी मस्जिद का. और जामा मस्जिद, तो ये है जामा मस्जिद दिल्ली में जो है वो, जो आपके टेक्स्ट बुक में भी फोर्थ चैप्टर में फ्रंट पेज के ऊपर इसका पिक्चर है. तो ये सब वर्क जो था वो शाहजहाँ के टाइम पे हुआ था. वो अपनी वाइफ मुमताज़ महल, सी इज़ द मुमताज़ महल, उसको बहुत प्यार करता था. और आफ्टर हर डेथ से ही बिल्ट ताजमहल फॉर द मेमोरी ऑफ मुमताज़ महल. और ऐसा बोला जाता है कि शाहजहाँ ने अपने लाइफ के बाकी के साल यहाँ आगरा फोर्ट में स्पेंड किए थे. अब ये आगरा फोर्ट और रेड फोर्ट आप देखोगे तो दोनों रेड स्टोन से बने हैं और काफ़ी सिमिलर है. और यहाँ पे एक विंडो है, वहाँ से ताजमहल पूरा दिखता है. शाहजहाँ ने अपनी बाकी की लाइफ वहाँ पे स्पेंड की थी, जो पास्ट ईयर ऑफ द लाइफ जिसको बोलते हैं, जो लास्ट ईयर तो उसकी लाइफ के थे वो सब. तो शाहजहाँ के टाइम पे सबसे ज़्यादा ये मोनूमेंट्स और आर्ट और आर्किटेक्चर डेवलप्ड हुआ था. दैट इज़ वाई हिज पीरियड इज़ नोन एज द गोल्डन ईरा ऑफ मुगल रूल. उसके बाद औरंगज़ेब के आने के बाद मुगल एम्पायर गोइंग टू डिक्लाइन, वहाँ से उसकी प्रेस्टीज कम होने लगी. 1658 टू 1707, उसका रीज़न ये भी था कि ये टाइम पे ब्रिटिशर्स ने इंडिया में अपना ट्रेड सेट कर दिया था. औरंगज़ेब्स मेमोरी वॉज एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी शार्प. औरंगज़ेब की जो मेमोरी थी बहुत ही शार्प थी. He was well versed in the Arabic and Persian languages and had studied the Quran and Sharif in detail. तो अकबर जहाँ पे बिना कुछ भी पढ़ा लिखा नहीं था, इलिटरेट था, उसका grandson, वो इतना लिटरेट था कि वो कुरान शरीफ भी पढ़ लेता था और उसकी मेमोरी भी बहुत शार्प थी.
औरंगज़ेब डिसलाइक आर्ट म्यूज़िक एंड पेंटिंग, पर औरंगज़ेब को आर्ट म्यूज़िक और पेंटिंग में कोई इंटरेस्ट नहीं था। वीर दुर्गादास वेक्ड अ प्रोलॉन्ग्ड वॉर विथ औरंगज़ेब फॉर 25 ईयर्स इन ऑर्डर टू फ्री मारवाड़। मारवाड़ को फ्री कराने के लिए वीर दुर्गादास ने 25 साल तक औरंगज़ेब से बैटल की। तो यहाँ पे उसका जितना भी पैसा था वो सब बैटल एक्सपेंस में चला जाता था। औरंगज़ेब ऑल्सो फॉट अगेंस्ट द सिया स्टेट ऑफ बीजापुर एंड गोलकोंडा इन द साउथ फॉर 25 ईयर्स। अब ये दो स्टेट मैं आपको दिखा देता हूँ। तो एक साइड मेवाड़ में, यहाँ पे भी उसकी बैटल चालू है। दूसरे यहाँ बीजापुर और गोलकोंडा में, यहाँ पे भी उसकी बैटल चालू है। अब वो बैठा है दिल्ली में यहाँ से। अब वहाँ से ये दोनों साइड पे उसकी बैटल में 25 साल बैटल चलना, यानी आप सोच सकते हो कि कितना एक्सपेंस होता होगा। इन महाराष्ट्र शिवाजी एस्टैब्लिश्ड द मराठा किंगडम एंड इन साउथ इंडिया एंड हैड कॉन्स्टेंट कॉन्फ्लिक्ट विद औरंगज़ेब। तो औरंगज़ेब के टाइम पे बहुत सारा प्रोटेस्ट होता था और उसकी जो पूरी लाइफ है वो बैटल में ही गई। और इसकी वजह से जो एडमिनिस्ट्रेटिव कंट्रोल होना चाहिए था वो औरंगज़ेब से हुआ नहीं। द जाट्स एंड द सिख्स टू रिवोल्टेड अगेंस्ट औरंगज़ेब। औरंगज़ेब की पॉलिसियों की वजह से जाट और सिख जो कम्युनिटी के लोग थे उन्होंने भी औरंगज़ेब का प्रोटेस्ट करना चालू किया। तो इन शॉर्ट औरंगज़ेब के टाइम पे बहुत सारी बैटल्स हुई। ये हैं औरंगज़ेब और उनके नाम से दिल्ली में रोड भी है, औरंगज़ेब रोड। और ये है उनकी पिक्चर औरंगज़ेब। तो औरंगज़ेब के टाइम से मुग़ल ईरा, मुग़ल रूल की जो प्रेस्टीज थी वो कहीं ना कहीं कम होती गई। और फिर लास्ट में तो मुग़ल रूल एंड ही हो गया। उसके लास्ट रूलर बहादुर शाह जफर को ब्रिटिशर्स ने ही रंगून भेज दिया था। वहाँ उनकी डेथ हो गई थी उनकी वाइफ के साथ में, जो हम हिस्ट्री में ऑलरेडी पढ़ चुके हैं। तो ये थे आखिरी 3-4 रूलर ऑफ मुग़ल पीरियड। अब इसके बाद वाला जो टॉपिक है उसमें हम लोग बात करेंगे सोशल और इकोनॉमिक लाइफ की, ठीक है। तो आई थिंक दैट यहाँ तक जो हमने डिस्कस किया है दैट यू अंडरस्टूड वेल। स्टिल यू आर हैविंग डाउट देन यू कैन आस्क मी योर क्वेश्चन एंड पे अटेंशन टू योर स्टडी। अभी इसके बाद भी हमारे टोटल 12 चैप्टर है, तो 6 चैप्टर हमारे बाकी हैं। जो 7 चैप्टर है वो इकोनॉमिक्स का आएगा, वो भी काफ़ी इंटरेस्टिंग है। पर आपको सब वीडियोस को एक बार नहीं, 2-3 बार रिवाइज करना पड़ेगा और फिर आपको ये पूरा याद होगा और एग्ज़ाम में आपको हेल्पफुल होगा। तो आज के वीडियो में यहाँ तक ही रखते हैं। टिल देन स्टे होम, स्टे सेफ, वॉश योर हैंड्स मैनी टाइम, वेयर अ मास्क एंड मेंटेन सोशल डिस्टेंस। टेक केयर ऑफ योर सेल्फ एंड योर फैमिली मेम्बर टू। God bless you. Thank you very much. Like the channel, subscribe the channel and press the bell icon. Thank you.